इन साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। उम्मीद करता हूँ सभी लोग स्वस्थ होंगे और बहुत। आपने भी सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर और स्टेनो एएसआई का फॉर्म भरा था, तो उसकी टाइपिंग टेस्ट की जो डेट है वो आ गई है। मैं आपको लेके चलता हूँ उसके ऑफिशियल लेटर के ऊपर, बताता हूँ कौन कौन से आपके जो टाइपिंग टेस्ट की जो डेट है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा चैनल की जो भी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है, अगर वो अच्छी लगती है तो आप उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब करने में दोस्तों आपको कोई भी 1 रुपया भी नहीं जाता, लेकिन हम लोगों को आपके सब्सक्राइब से एक छोटे से क्लिक करने से हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मैं आपको एक ऑफिशियल इसके लेटर के ऊपर लेके चलता हूँ और बताता हूँ आपको इसके ऊपर सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल और स्टेनो एएसआई की जो डेट क्या है, टाइपिंग डेट। ये देखिए दोस्तों, ये इसका ऑफिशियल लेटर है, ये इसके लेटर नंबर है। एएसआई स्टेनो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री 2022 की जो भर्ती है, सेंट्रल इंडस्ट्री सिक्योरिटी फोर्स सीआईएसएफ की है। इंपॉर्टेंट नोटिस, द शेड्यूल ऑफ द स्किल टेस्ट ऑफ द पोस्ट ऑफ एएसआई स्टेनो एंड हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री 2022। ठीक है, मैं इसके बारे में 3 प्रेफरेंस आ जाती हैं, 3 प्रकार की प्रेफरेंस रहती हैं। पहली प्रेफरेंस जिन बच्चों ने सिर्फ भरा था कौन सा पोस्ट, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट भरा था, उसके लिए है। दूसरी जो प्रेफरेंस आ जाती है वो आ जाती है आपकी एएसआई स्टेनो की आ जाती है। तीसरा क्या है, कई बच्चों ने दोनों भरे थे, उनको क्या है दोनों का एग्जाम देना था और दोनों की टाइपिंग टेस्ट और स्टेनो उनको देना था। तीनों के लिए तीनों के अलग अलग प्रकार के इन्होंने इस नोटिस में बताया। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की। सबसे पहला मैं पढ़ देता हूँ आपके लिए। द स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट फॉर द कैंडिडेट्स हु हैव ऑप्टेड फॉर द क्वालिफाइड फॉर द स्किल टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022 ओनली। क्लियर लिखा है, ओनली हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल। शेड्यूल विथ इफेक्ट फ्रॉम 10 जनवरी 2024। कितना शेड्यूल किया गया है, इसको शेड्यूल किया गया है 10 जनवरी 2024 के लिए शेड्यूल किया गया है, जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का है। अभी आगे मैं बता देता हूँ दूसरा जिसने एएसआई स्टेनो का भरा है। द स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट स्टेनोग्राफी नहीं, इसके ये जो है ये बोथ के लिए है। जो सेकंड वाला पॉइंट है वो जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई स्टेनो दोनों के लिए ये एलिजिबल है। जो थर्ड वाला पॉइंट है वो ओनली स्टेनो के लिए, जो एएसआई के लिए है। तो सेकंड पॉइंट उन बच्चों के लिए जिन्होंने दोनों प्रेफरेंस भरी थी, जिन्होंने एएसआई भी भरा था और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल भी भरा था। द स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट स्टेनोग्राफी फॉर द कैंडिडेट्स हु हैव opted for the qualified for the skill test of both post, मतलब दोनों पोस्ट के लिए। हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल एएसआई स्टेनो इज शेड्यूल टेंटेटिव विथ इफेक्ट फ्रॉम 29 जनवरी 2024, मतलब 29 जनवरी 2024 के लिए इसकी डेट जो रखी गई है। दूसरे की डेट मैं बताता हूँ 29 जनवरी 2024। अभी जो तीसरा है जो एएसआई स्टेनो है, द स्किल टेस्ट स्टेनोग्राफी फॉर द कैंडिडेट्स हु हैव ऑप्टेड for the qualified for the skill test steno ASI post only is scheduled tentative with effect from 29 जनवरी 2024। ठीक है, ये इसमें दिया गया है। द ई एडमिट कार्ड ऑफ एक्टेड कैंडिडेट्स हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022 ओनली शैल बी अपलोडेड ऑन द सीआईएसएफ रिक्रूटमेंट पोर्टल, ये साइट दी गई है। ठीक है, अभी और हम लोग पढ़ते हैं। हिंस ऑल अफेक्टेड कैंडिडेट हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022 ओनली आर एडवाइज टू टेक प्रिंट आउट ई एडमिट कार्ड फॉर अपीयरिंग इन स्किल टेस्ट, मतलब टाइपिंग टेस्ट फॉर अबव मेंशंस वेबसाइट बाय यूजिंग देयर लॉगिन क्रेडेंशियल। कैंडिडेट्स आर एडवाइज टू स्ट्रिक्टली अधेयर टू द। अभी हम और आगे चलते हैं, इसको नीचे में लेके चलता हूँ और नीचे देख लेते हैं। अभी और आगे इसमें मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। प्रिंट आउट ले लेना है। अपीयरिंग इन द स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट फॉर अबाउ मेंशंस वेबसाइट बाय यूजिंग देयर लॉगिन क्रेडेंशियल। रिपोर्टिंग टू वेन्यू मेंशन देयर एडमिट कार्ड, ब्रिंग ऑल नेसेसरी डॉक्यूमेंट मेंशंस। इसमें ऑल जो भी डॉक्यूमेंट इसके लिए रिक्वायर है वो आपको लेके आना है। रिक्वेस्ट फॉर चेंज ऑफ स्किल टेस्ट सेंटर सेल नॉट बीन एंटरटेन्ड, मतलब अगर आप
जो स्किल टेस्ट का जो सेंटर आपको दिया जाएगा, अगर आप उसके लिए रिक्वेस्ट डालते हो कि मुझे तो क्या है कि उसका सेंटर चेंज कराना है, तो इसके लिए कोई भी एंटरटेन नहीं किया जाएगा आपको। इसके लिए कुछ भी नहीं होगा कि आप सोचते हो कुछ चेंज हो जाएगा। कैंडिडेट्स आर आल्सो एडवाइज टू विजिट CISF वेबसाइट रेगुलरली फॉर फर्दर अपडेट। कोई भी अपडेट के लिए आप उसमें फर्दर उसमें विजिट कर सकते हो। अगर दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब हमारे चैनल को ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, हम चाहते हैं आपका टाइपिंग टेस्ट क्लियर हो। जय हिंद, जय भारत।